यहाँ पर जैसे तमाम बाइकर्स इकट्ठे होंगे तो इंशाल्लाह इसके बाद हम कैंपिंग साइट की तरफ रवाना होंगे। डूबता हुआ सूरज कैंपिंग के लिए एक बहुत ही बेहतरीन जगह। मैंने अपना कैंप लगा लिया जी। कैंपिंग नाइट का आगाज़ हो चुका है। अब कैंपिंग नाइट में सबसे पहले अहम मरहला खाने की तैयारियां जारी हैं। जी राशिद भाई, खाना तो आपने खिला दिया, पतीला किस चीज़ का आपने चढ़ा दिया? पतीला कर रहे हैं चाय का। अच्छा। चाय का और लाइव चाय बनाएंगे और बनाएंगे भी हम आउटला चाय। शहजाद भाई, आपको कितना अर्सा हो गया चाय का काम करते हुए? हो गया भाई 2004 में किया शुरू। बाइकर्स ट्रैवलिंग का दरख्शंदा सितारा मियां मोहम्मद आजम। और इस वक्त स्टोरी टेलिंग हो रही है। मेरा बन गया अफसाना, तेरे आने से महक जाएगा खुद ही माहौल। तू है खुशबू तो बताने की जरूरत क्या बात है ना। टीके ला मैनू कुछ भी नहीं। रात के 3 बज चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हारून रशीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एयर एंड रोड्स। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ठोकर नियाज बेग से थोड़ा सा आगे। यहाँ पर हम अपने साथी बाइकर्स का इंतज़ार कर रहे हैं। और इंतज़ार किस लिए कर रहे हैं? आज हमारा इरादा है हेड बलोकी के पास एक कैंपिंग नाइट गुजारने का। कुछ दोस्त यहाँ पर तशरीफ़ ले आए हैं, अभी बाकी जो पीछे काफ़िला है वो पीछे आ रहा है। और इसके बाद इंशाल्लाह फिर यहाँ से हम आगे हेड बलोकी की तरफ रवाना होंगे और एक कैंपिंग नाइट एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। इस वक्त हम उस पॉइंट पर पहुँच गए हैं जहाँ मुल्तान रोड को छोड़कर हम हेड बलोकी की तरफ मुड़ते हैं। और यहाँ पर जो बाइकर्स का काफ़िला है वो इकट्ठा हो रहा है। और यहाँ पर जब सब इकट्ठे हो जाएंगे तो इंशाल्लाह उसके बाद हम आगे कैंपिंग साइट की तरफ, उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह कैंपिंग साइट की तरफ रवाना हो जाएंगे। ये आप देख रहे हैं बाइकर्स की काफ़ी बड़ी तादाद यहाँ पर इस कैंपिंग नाइट को एंजॉय करने के लिए जा रही है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी। यहाँ पर हमारे यूसुफ भाई ने भी हमें ज्वाइन किया। आप कई व्लॉग्स में इनको मेरे साथ देख चुके होंगे। तो यहाँ पर जैसे तमाम बाइकर्स इकट्ठे होंगे तो इंशाल्लाह इसके बाद हम कैंपिंग साइट की तरफ रवाना होंगे जो हेड बलोकी के पास है। अशरफ डॉन साहब भी यहाँ पर गुजरावाला से पहुँच गए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। मोहम्मद अशरफ डॉन जी मैं बता दिया, मैंने बता दिया है। हाँ जी। हमारे मोहतरम भट्ट साहब जो तकरीबन हर कैंपिंग राइड की जान है। हाँ जी, राशिद राज साहब भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं जो इस रैली को लीड कर रहे हैं। और इसके बाद जैसे तमाम बाइकर्स इकट्ठे होंगे इंशाल्लाह हम कैंपिंग राइड को एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह ज़रूर। अब हम हेड बलोकी के करीब वाक़िया
अपनी कैंपिंग साइट पर पहुंच चुके हैं। ये सामने आपको कैंपिंग साइट नज़र आ रही होगी और साथ डूबता हुआ सूरज। कैंपिंग के लिए एक बहुत ही बेहतरीन जगह। अभी तमाम जो बाइक्स हैं वो कैंपिंग पॉइंट की तरफ मुड़ रही हैं। इस रैली के अंदर हर किस्म की बाइक शामिल हैं। 70 सीसी से लेकर बड़ी बाइक्स, हैवी बाइक्स भी इसके अंदर शामिल हैं। एक डूबती शाम और एक कैंपिंग नाइट का आगाज़। बाइकर्स की काफ़ी बड़ी तादाद इस कैंपिंग नाइट को एंजॉय करने के लिए यहाँ पर आई हुई है और बल्कि अभी भी बाइकर्स आ रहे हैं। तो उम्मीद है कि कैंपिंग नाइट शुरू होने से पहले यहाँ पर बाइकर्स की काफ़ी बड़ी तादाद इंशाल्लाह इकट्ठी हो जाएगी। और आप देख रहे हैं कि हर किस्म की बाइक आपको नज़र आ रही है। 70 सीसी से लेकर हैवी बाइक्स यहाँ पर मौजूद हैं और ख़ूबसूरत कैंपिंग साइट एक वसी और अरीज़ ग्राउंड पर जो मुश्तमिल है। और यहाँ पर हमारे बहुत सारे साथी और बहुत सारे बच्चे फैमिली आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और इसी तरह इंशाल्लाह जैसे पूरे जोश और जज्बे के साथ यहाँ पर अशरफ डॉन साहब इस किस्म के इंतज़ामात में सबसे आगे आगे रहते हैं। बहुत शुक्रिया जी। बड़ी बिस्ती वाली गल है वैसे, मुंह ना लगे। एक खूबसूरत शाम, डूबता हुआ सूरज। अभी तमाम बाइकर्स यहाँ पर अपने कैंप्स लगाएंगे। कुछ कैंप्स आपको लगे हुए नज़र भी आ रहे हैं। मैंने अपना कैंप लगा लिया। ऑटो कैंप है और बहुत जल्दी ये इंस्टॉल हो जाता है। और बाकी जो बाइकर्स हैं वो इस वक्त वो भी कैंप लगाने के अंदर मसरूफ़ हैं। देखिए आपको रंग बिरंगे कैंप यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। मुख्तलिफ़ किस्म के कैंप यहाँ पर आपको वाज़िया तौर पर नज़र आ रहे हैं। लो जी, बॉन फायर का आगाज़ कर दिया गया है और अब तमाम जो लोग हैं उसके इर्द गिर्द कोई नीचे और कोई बेंचों के ऊपर बराजमान है। अभी थोड़ा सी यहाँ लाइट गई हुई है। लाइट नहीं आती तो फिर जनरेटर का इंतज़ाम मौजूद है। जनरेटर चलाएंगे ताकि थोड़ी रोशनी हो सके। एक बंदा आया जरा बैंक पे ले गया ना। आजम तक
जी, कैंपिंग नाइट का आगाज़ हो चुका है। दरमियान में बॉनफायर और उसके इर्द गिर्द जो तमाम अफराद हैं उसके गिर्द बैठे हुए हैं। इसके बाद कुछ लोग बैडमिंटन खेलने में मसरूफ़ हैं और जहां मैं खड़ा हूं इसके चारों तरफ माशाल्लाह कैंप ही कैंप लगे हुए हैं। इस कैंपिंग नाइट में फैमिलीज़ भी आई हुई हैं, जेंट्स भी हैं, बच्चे भी हैं जो इस कैंपिंग नाइट को एंजॉय करने के लिए यहाँ आए हुए हैं। लोग अक्सर सवाल पूछते हैं कि भाई इतनी सर्दी में जाकर आप लोग बाहर ये अपने तंबू लगाकर, जिसको खैमा लगाकर या जिसको हम टेंट कहते हैं, क्या आपको फ़ायदा होता है? ये दरअसल अपनी जो एक रूटीन लाइफ है उससे हटकर अपने आप को कुछ ब्रेक देने का वक्त होता है। तो ये हम लोग इस तरह से कैंपिंग नाइट्स करते हैं, कैंपिंग नाइट्स में शिरकत करते हैं ताकि अपनी रूटीन लाइफ से, अपने कंफर्ट जोन से थोड़ा सा निकल कर नेचर को एंजॉय कर सकें। और जब आप ऐसी जगहों पर दोस्तों के साथ बैठकर गप्पें लगाते हैं, बातचीत करते हैं, तो वो जो रूटीन लाइफ की जो टेंशन वाला पीरियड है उसमें आपको ब्रेक मिल जाती है और आप दोबारा फिर काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं काफ़ी बड़ी तादाद लोगों की इस कैंपिंग नाइट को एंजॉय करने के लिए मौजूद है। अब देखें, ये मेरा कैंप यहाँ पर लगा हुआ है और ये है राशिद भाई का कैंप और यहाँ पर इंतज़ामात जारी हैं कि ताकि फिर इसके बाद खाने का बंदोबस्त किया जा सके। पहले लाइट गई हुई थी लेकिन अब लाइट आ चुकी है और अब यहाँ पर काफ़ी रोशनी मौजूद है जिससे वो तमाम कैंप नज़र आ रहे हैं और लोग एंजॉय कर रहे हैं। पहले तो बच्चे बैठे हुए थे लेकिन अब जब से लाइट आ गई है बच्चों ने भी चहलकदमियाँ शुरू कर रही हैं। कोई खेल रहा है, कोई एंजॉय कर रहा है और फैमिलीज़ बैठकर भी इधर वक्त गुजार रही हैं। दरमियान में बोनफायर। अब कैंपिंग नाइट में पहले सबसे पहले अहम मरहला खाने की तैयारियां जारी हैं। तो यहाँ पर ही वो खाना पकवा कर लाया गया है। यहाँ करीब ही एक जगह से वहाँ पर कुकिंग हुई और इसके बाद देखें यहाँ पर मौजूद है। चलो ठीक है ना। खाना सर्व किया जा चुका है और उसमें बीफ है, नान है और सब लोग जो इस वक्त खाने को एंजॉय कर रहे हैं। दरमियान में बॉनफायर। जी राशिद भाई, खाना तो आपने खिला दिया, पतीला किस चीज़ का आपने चढ़ा दिया? पतीला चढ़ रहा है चाय का। अच्छा। चाय का और लाइव चाय बनाएंगे और बनाएंगे भी हम आउटला चाय। जबरदस्त। चाय का कष्ट चलेंगे हमारे। हम भी महसूस करे थे यार, चाय की अब तक तैयारी नहीं हुई है। आएगी चाय, बेहतरीन चाय चलेगी। अब चाय की तैयारियां शुरू हो गई हैं। खाने के बाद, मज़ेदार खाने के बाद बीफ था, नान थे और अब इसके बाद चाय का पतीला चढ़ गया है और मेज़बानी के प्राइस से एग्जाम दे रहे हैं राशिद राव साहब।
इमरान भाई आपको कितना अर्सा हो गया चाय का काम करते हुए? हो गया भाई 2004 में किया था शुरू। माशाल्लाह दुकान काफी चलती है कि आप बुक कर लिया गया यहाँ पर? अब हमारी 12 ब्रांचेज हो गई हैं भाई, अब लोग फ्रेंचाइजी भी बन रहे हैं हमारे। इस कैंपिंग नाइट इंटरनेशनल माउंटेन डे के हवाले से जो हो रही है, इसकी एक मुख्तसर सी तकरीब यहाँ पर जारी है। सबसे पहले तिलावत कलाम पाक के बाद आप नाज शरीफ पेश की जा रही है और इसके बाद में एक छोटी सी तकरीब होगी। डरते डरते हमने चाय बनाई, पूरा पतीला भर कर कि पता नहीं कैसी बनती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा मज़ा आया, सबने तारीफ़ की है। और चाय हो चुकी है ख़त्म, एक बार सबको सर्व हो चुकी है, दोबारा फिर तैयारी हो रही है। धुंध भी आ चुकी है, मौसम बड़ा अच्छा हो गया है। राह मेरा रोकदा है काल जा सोने मैंने प्यार तेन कर दी रह मैं तो दूर मैनू आख देन हूर वे सारे अमर सर्दी रह मैं तो दूर मैनू। बाइकर्स ट्रैवलिंग का दरख्शंदा सितारा मियाँ मोहम्मद आज़म, जो चंद माह पहले हमारा साथ छोड़ गए। बाइकर्स कम्युनिटी के लिए, खासतौर ट्रैवलिंग बाइकर कम्युनिटी के लिए इन्होंने बहुत वर्क किया। अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमाए। ये पाक एडवेंचर क्लब के बानी भी हैं। पंजाबी
छले गुले के बाद सारे आग के अलाव के गिद्ध बैठ गए हैं और इस वक्त स्टोरी टेलिंग हो रही है। हर बंदा अपने वाक़यात सुना रहा है, अपने तजर्बात है वो शेयर कर रहा है और बाकी अफराद सुन रहे हैं। किसी का मेरा बन गया अफसाना किसी का। क्या बात है, क्या बात है। तेरे आने से महक जाएगा खुद ही तेरे आने से महक जाएगा खुद ही माहौल। तू है खुशबू तो बताने की जरूरत क्या बात है। कुछ भी नहीं ना कर बर्बाद दवाइयां नू ना टीके ला मैनू कुछ भी नहीं। मैनू बुखार है मोटरसाइकिल दा मैनू बुखार है मोटरसाइकिल दा पेट्रोल पवा मैनू राइड करा कुछ भी नहीं। किन्ने साह ने हिजर दे बाकी किन्ने साह ने हिजर दे बाकी ला के 10 गवेड़ वे बीबा ला के 10 गवेड़ वे बीबा और ताना पेटा इको ही जापे ताना पेटा इको ही जापे हस्ती इंज उधेड़ वे बीबा हस्ती इंज उधेड़ वे बीबा और सावा दाए डीगर वेला सावा दाए डीगर वेला हुन ते अख उगेड़ वे बीबा और मेरे कोल ने रात के 3 बज चुके हैं और अब कैंपिंग नाइट पर सिर्फ वही जाग रहे हैं जो पुराने पापी हैं, जो पुराने टूरिस्ट हैं, जो अपने तजर्बात को शेयर कर रहे हैं। जो नए जो टूरिस्ट हैं वो इस वक्त जाकर सो चुके हैं और ये कैंपिंग नाइट के आखिरी लम्हात होते हैं, रात के जो 2-3 बजे का वक्त होता है। और इस वक्त तो आग भी जो है वो बुझने के करीब पहुंच जाती है। इसके बाद वो बैठते हैं जो सर फिरे होते हैं। जी बिल्कुल, कैंपिंग नाइट की सुबह हो चुकी है और अब सब लोग अपने अपने कैंप समेटने के अंदर मसरूफ़ हैं। रात को ये पूरा ग्राउंड कैंपों से भरा हुआ था, हर तरफ कैंप ही कैंप नज़र आ रहे थे। अब इसके बाद कुछ ने कैंप पैक कर लिए हैं और मैं भी अपना कैंप पैक करने लगा हूँ। और इसके बाद कुछ जो लोग हैं अपना अपना नाश्ता बनाने में मसरूफ़ हैं और कुछ का इरादा है कि घर जाकर नाश्ता करेंगे। तो जी अब हमें दीजिए इजाज़त, हम भी अपना सामान पैक करते हैं और घर की तरफ रवाना होते हैं। अल्लाह हाफिज़।